एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल बी रिचा और गुड इवनिंग। तो आज मेरे पास आप लोगों के लिए एक रामबाण इलाज है। किस चीज़ का? खांसी और जुखाम का। और वो है ये इसमें जो ये मैंने घर पे ही बनाया है, घर की ही चीज़ों से, घर के ही इंग्रेडिएंट से ये मैंने बनाया है। और इसको बनाने की विधि बताने से पहले मैं आप लोगों को इसके फ़ायदे बताती हूँ कि क्या क्या है। इससे आपकी खांसी, जुखाम, जो जकड़न रहती है, ये सारी चीज़ें इससे दूर हो जाती हैं। और अब हम बताते हैं कि इसको कैसे बनाते हैं। तो आइए हमारे साथ देखते हैं कि इसको कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमें काली मिर्च, सूंठ, पीपर, शहद, अजवाइन और हल्दी की ज़रूरत रहती है। इसके बाद हमें थोड़े से बादाम भी चाहिए होंगे, उसे भी हमें बारीक बारीक पीस लेना है। इन सारी चीज़ों को हमें बारीक बारीक पीस लेना है।